अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अपने चैनल इरम हेल्थ टिप्स में आपको खुशामदीद कहती हूँ। दोस्तों, खांसी एक मुतअद्दी बीमारी है जो बच्चों और बड़ों दोनों को होती है। सर्दी हो या गर्मी, छाती का जकड़ जाना और बलगम का पैदा होना एक आम सी बीमारी है। इससे निजात हासिल करने के लिए लोग महंगी अद्वियात का इस्तेमाल करते हैं। खांसी की वजह से जिंदगी का सुकून बर्बाद होकर रह जाता है। आज आपको खांसी और रेशे से निजात हासिल करने के लिए एक ज़बरदस्त इलाज बता रही हूँ। रेशे वाली खांसी और सीने पर बोझ का ये एक ज़बरदस्त नुस्खा है। जैसे भी पुरानी और शदीद खांसी हो, इंशाल्लाह मिनटों में ख़त्म हो जाएगी। इससे पहले कि मैं आपको आज के इस कारआमद और मुफीद नुस्खे के इंग्रेडिएंट के बारे में बताऊं, आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें। नीचे लगे रेड सब्सक्राइब बटन को दबा दें और इसके साथ लगे बेल आइकन को लाजमन प्रेस करें ताकि आपको मेरी रोज़ाना की नई वीडियोस सबसे पहले मिल सके। और इस मुफीद नुस्खे के जो इंग्रेडिएंट हैं उसमें शामिल है बादाम की गिरी 11 अदद। इसका तरीका इस्तेमाल ये है कि रात को गर्म तवे पर बादाम की 11 गिरियां अच्छी तरह भून लें। जब देखें कि बादाम लाल और करारे हो गए हैं तो चूल्हा बंद कर दें और जब बादाम नीम गर्म हो तो इनको खा लें और सो जाएं। इस नुस्खे की एहतियाती तदबीर ये है कि बादाम को खाने के बाद पानी नहीं पीना, ना ही कोई और चीज़ खानी है। सुबह उठकर नाश्ता करना है। बादाम में एंटीऑक्सीडेंट की भारी मिकदार मौजूद होती है। इसमें विटामिन B17 और फोलिक एसिड पाया जाता है। इसकी तासीर खुश्क होती है और ये जिस्म से गर्मी और खुश्की का खात्मा करता है। खांसी की सूरत में तले हुए बादाम इंतहाई मुफीद होते हैं। पुराने से पुरानी खांसी ख़त्म करने के लिए ये नुस्खा तीर बहदफ है। महंगे डॉक्टर्स और अद्वियात पर पैसा खर्च करने की बजाय एक बार ये नुस्खा आजमा कर देख लें। इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और अपने तमाम फ्रेंड्स के साथ प्लीज़ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।